असलम मैं समीना मिस फ्रॉम मौलाना आज़ाद हाई स्कूल ये जो वीडियो है इतानवे और दसवीं के लिए है मराठी संयुक्त विषय के लिए जिसमें आठ मास का व्याकरण विभाग रहता है प्रश्न क्रमांक तीन वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए इस विभाग क्रमांक तीन भाषा अभ्यास ये प्रैक्टिस के लिए है अभी प्रश्न क्रमांक तीन व्याकरण घटका पर आधारित कृति जो आठ मास के लिए रहती है जिसमें पहला सवाल जो है ना काल से रिलेटेड रहता है तो देखो पहला काल ओलखा और दूसरा बताया गया है भविष्य काल करा मतलब काल ओलखा नहीं काल बदला पहला है हे पेन हे का ही वज़नदार आहे अभी जब जुमले में आहे आता है तो वो जुमला जो है ना वर्तमान काल दर्शाता है तो यहाँ आप आगे लिखेंगे वर्तमान काल ओके फिर दूसरा सवाल है माझा ग्रंथाला राज्य पुरस्कार मिलाला तो मिलाला ये भूतकाल दर्शाता है तो भूतकाळ दर्शाने वाला जो क्रियापद वो हटा हटाके भविष्य का दर्शाने क्रियापद यूज करना है तो इसका जुमला रहेगा माझा ग्रंथाला राज्य पुरस्कार पूरस्कार तो इस तरह से आप जुमला बना देंगे दो मास के लिए सवाल लेता है दूसरा सवाल है दो मास के लिए खालील वाक्य प्रचार व त्याचे अर्थ यांच्या जोड्या जुळवा अभि भुरळ घालणे भुरळ घालणे का देखो या पे उसका अर्थ बताया गया है इसमें से ये अर्थ सही है आकर्षित करने भुर घालने मतलब आकर्षित करने और शिरशिरी एने इसका मतलब होता है अंगावर बारीक काटा एने मतलब रोंगटे खड़े होते तो ऐसे शिरशिरी एने मतलब अंगावर बारीक काटा एने अभी शब्द संपत्ति से रिलेटेड सवाल देता है एक एक मास के लिए खाली शब्दांचे समानार्थी शब्द लिया अभी नवनीत यह पहला शब्द दिया है जिसका हम जमात आपको लिखना है नव लिखना है तो नवनीत का हम जमात जो या हम मायने जो है ना लोनी होता है फिर आई आई का माता जननी ऐसे होता है पुढ़ी शब्द तिल अक्षरापुन नवीन शब्द बनवा अभी एक आपको अल्फाज दिया है तो उसके ज़रिए आपको इसी में से जो है अल्फ़ाबेट है इसका इस्तेमाल करके सिर्फ दो शब्द बनाने अभी वनस्पति पासून ऑलरेडी ये बहुत बड़ा शब्द है तो इसमें से बहुत सारे अल्फाज बना सकते हैं लेकिन अगर हम लोग सोचेंगे तो मीनिंगफुल है ना अपने को सही से दो शब्द बनाने अभी वनस्पति एक बना सकते हैं पासुन एक बना सकते हैं वन बना सकते हैं पान बना सकते हैं सुन बना सकते हैं ओके तो ऐसे छोटे छोटे अल्फाज बनाने की कोशिश कीजिए फिर नेक्स्ट अचूक शब्द ओलखून लिहा चार शब्द दिए है चार शब्द में से एक शब्द सही है तो जो सही है उसी को छाट के लिखना है तो ये वाला जो तीसरा वाला शब्द है वो सही है सूर्य प्रकाश क्योंकि सूर्य में जो सूर्य रहता है ना मतलब उकार जो रहता है वो दूसरा उकार रहता है तो ये चीज याद रखो सूर्य प्रकाश तो ये तीसरा वाला सही है फिर आगे बताया गया है कुड़ी विराम चिन्ह ओढ़ खुन तेंची नावे लिहा अभी यहाँ पे विराम चिन्ह दिया है तो पहला जो विराम चिन्ह है वो उद्गारवाचक चिन्ह है या उद्गार चिन्ह और दूसरा जो है वह अर्धविरा है ये तो पहला उद्गारवाचक चिन्ह और दूसरा अर्धविरा जजाकल्ला खैर